नमस्कार, आपका स्वागत है आवाज न्यूज 24/7 में। आज खाटू श्याम जी में तेज बारिश के कारण दर्शन करने के लिए आए श्रद्धालु पास की दुकानों में शरण लेने लगे। भीड़ अधिक होने के कारण एक दुकान में यात्रियों और दुकानदार के बीच कहासुनी हो गई, जो देखते ही देखते विवाद में बदल गई। आपको बता दें, घटना के बाद श्रद्धालुओं में रोष व्याप्त हो गया। लोगों का कहना है कि खाटू श्याम जी जैसे पवित्र स्थान पर दुकानदारों को श्रद्धालुओं के साथ सहयोग करना चाहिए, न कि उनसे झगड़ा। कई श्रद्धालुओं ने नाराजगी जताते हुए कहा कि ऐसे दुकानदारों को बाबा श्याम जी स्वयं ही सजा देंगे और हाथों हाथ पर्चा दिखलाएंगे। स्थानीय प्रशासन से मांग की गई है कि दुकानदारों को तीर्थ स्थल की गरिमा बनाए रखने के लिए निर्देशित किया जाए, ताकि भविष्य में ऐसी घटनाएं दोबारा न हों।